हेलो फ्रेंड्स, दिस इज़ मनु योर होस्ट। आज की ये वीडियो रहने वाली है ऑल्टो के ऊपर और इसके साइलेंसर में से एक मेटल पीस की अनवांटेड नॉइज़ आ रही है। आप ये आवाज़ सुनिएगा। सो इसके साइलेंसर में से एक ऐसी आवाज़ आ रही है जैसे इसके अंदर कोई मेटल का पीस टूट गया है और साइलेंसर में इधर उधर बज रहा है। सो इसी को आज हम रेक्टिफाई करेंगे इस वीडियो में और आवाज़ को नॉर्मल करने की कोशिश करेंगे। सो लेट्स गेट स्टार्टेड। सो ये जो साइलेंसर का एक पार्ट होता है जहाँ पर गैसेस एक्सपेंड होती हैं, इसके अंदर कोई मेटल का पीस है जो कि टूट गया है और आवाज़ कर रहा है। सो इसके फ्रंट एंड को हम लोग खोलेंगे, जो इसका फ्रंट हाफ होता है साइलेंसर का। यहाँ पर एक फ्लेंज के साथ इसे रेयर एंड के पीस के साथ कनेक्ट किया होता है। फ्लेंज के दोनों बोल्ट्स को खोल लेंगे। सो यहाँ पर बोल्ट्स को काफ़ी ज़्यादा जंग लगी रहती है, सो इसे पहले थोड़ा लूज़ कीजिएगा, फिर दोबारा से इसे टाइट करना शुरू कर दीजिएगा। इससे क्या होगा, जो इसके थ्रेड्स में जंग लगी है वो निकल जाएगी और आपका नट काफ़ी फ्री हो जाएगा, खुलने में काफ़ी आसानी हो जाएगी। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने किसी तरह की ऑयल का इस्तेमाल नहीं किया, फिर भी इतना जंग लगा हुआ नट देखिए कितनी आसानी से खुल रहा है। सो इस टिप को आप फॉलो कर सकते हैं इन फ्यूचर। सो इसे खोल लेने के बाद हम इस साइलेंसर के फ्रंट एंड को कैटालिटिक कन्वर्टर यानी कि इंजन की आउटपुट के साथ जहां कनेक्ट किया होता है, यहां पर स्प्रिंग लोडेड 2 बोल्ट्स लगे नज़र आ रहे हैं आपको। यहां से खोल लेंगे। यहां से खोलने के बाद आपको एक सेंटर में रबर का पीस लगा हुआ मिलेगा जिसे कि हम साइलेंसर माउंटिंग कह देते हैं, और वो वाइब्रेशंस को डैम्प करता है और बॉडी के साथ साइलेंसर को होल्ड करके रखता है। उसे भी खोल लेंगे। यहाँ पर नट काफ़ी जाम हो चुके थे, सो मुझे जोरिक स्प्रे का इस्तेमाल करना पड़ा इन्हें लूज़ करने के लिए, इसीलिए आपको यहाँ पर कुछ ऑयल नज़र आ रहा होगा। सो ये जो रबर माउंटिंग है इसे आप 12 नंबर की चाबी के साथ इजीली खोल पाएंगे। सो मैं यहाँ रबर के बीच में से साइलेंसर को नहीं निकाल रहा क्योंकि रबर काफ़ी पुरानी हो चुकी है, ऐसा ना हो कि ये रबर क्रैक हो जाए। सो मैं इसे बॉडी से अलग कर रहा हूँ बिकॉज़ यहाँ पर एक बोल्ट लगा हुआ था जो कि इजीली रिमूव हो गया है। अब आपको दिख रहा होगा कि फ्रंट से ये अलग हो चुका है। इसे जैसे ही हम पीछे की ओर खींचेंगे तो इसके जो स्टड्स हैं वो सेकंड पार्ट से अलग हो जाएंगे। अब मैं आपको दिखाता हूँ इसे हिला करके कि किस तरह से इसके अंदर से आवाज़ आपको सुनाई देगी मेटल पीस की। सो चलिए इसके अंदर देखते हैं कि ऐसा क्या है जो इतनी भयानक आवाज़ निकाल रहा है। सो यहाँ पर देखिए एक पाइप का टुकड़ा है जो कि अंदर टूट के ऐसे ही पड़ा हुआ है और इधर उधर बजता है वाइब्रेशन की वजह से, जो कि बहुत ही अनवांटेड सी नॉइज़ क्रिएट करता है। इसे निकालने की कोशिश करेंगे। सबसे पहले हम इसे थोड़ा बाहर की ओर ले आते हैं, देखते हैं किस प्रकार से ये निकलेगा। इसे निकालने के लिए काफ़ी मेहनत करनी पड़ी है हमें, बिकॉज़ बिल्कुल सेम डायामीटर का ही ये पाइप है जो कि अंदर फंसा हुआ है। इसे निकालने के लिए हमने नोज़ प्लायर और कॉम्बिनेशन प्लायर का यूज़ किया। सबसे पहले आप देख पा रहे हैं मैं नोज़ प्लायर की सहायता से इसे निकालने की कोशिश कर रहा हूँ, फिर भी ये बिल्कुल भी हिलने में नहीं आ रहा। सो इसे अब यहाँ पर मैं पकड़ के अंदर बेंड करने की कोशिश कर रहा हूँ कि किसी तरह से ये स्क्वीज़ हो जाए और बाहर आ जाए। सो थोड़ा बहुत बाहर आने के बाद इसके हालात कुछ इस तरह से हैं। सो यहाँ पर मैंने थोड़ा सा डीजल का इस्तेमाल किया है ताकि जो कार्बन वगैरह इसके अंदर जमा हो तो हो सकता है इसका डायमीटर थोड़ा रिड्यूस हो जाए। अब यहाँ पर ये थोड़ा बाहर आ चुका है जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अब यहाँ कॉम्बिनेशन प्लायर की सहायता से मैं इसे बाहर खींच रहा हूँ। यहाँ पर थोड़ा सा डीजल का इस्तेमाल करेंगे ताकि डीकार्बोनाइज हो जाएगी और थोड़ा बहुत लूज़ हो जाए। अब यहाँ पर आप देख सकते हैं इजीली रोटेट हो रहा है और काफ़ी हद तक बाहर आ चुका है इस प्रकार से, क्योंकि इसको मैंने स्क्वीज़ कर दिया है रोटेट कर करके। और अब फाइनली ये यहाँ पर बाहर आने वाला है। सो जैसे ही ये बाहर निकलता है मैं आपको दिखाता हूँ कि किस तरह का ये पीस था जो कि इस तरह की अनवांटेड नॉइज़ क्रिएट कर रहा था।
काफ़ी ज़्यादा मेहनत करने के बाद आप देख सकते हैं कि काफ़ी हद तक ये पाइप बाहर आ चुका है और इस तरह का ये एक टुकड़ा है जो कि समहाउ हो सकता है आवाज़ रिड्यूस करने में साइलेंसर की मदद करता हो। ये अंदर टूट के गिर गया था। ये क्यों टूटा? बिकॉज़ पेट्रोल का गाड़ियों में कैटालिटिक कन्वर्टर से जो हार्मफुल गैसेस को हम कन्वर्ट करते हैं तो वो H2O बनाती है। पानी की वजह से ये गल गया। यहाँ पर आप साइलेंसर की हालत भी देख सकते हैं कि काफ़ी जगह से ये गला हुआ है और इसमें छोटे छोटे छेद हो चुके हैं। यहाँ पर एक जॉइंट है पाइप का जो कि बिल्कुल ही गल चुका है। मैं यहाँ पर प्रिवेंटिव मेजर्स के तौर पे M-Seal का इस्तेमाल करके इन सारे होल्स को बंद करने वाला हूँ। अगर आपकी गाड़ी में भी आपको कुछ ऐसा नज़र आए कि साइलेंसर में से कुछ अनवांटेड नॉइस आ रही है या किसी तरह की गैसेस लीक हो रही हैं तो साइलेंसर के ऊपर M-Seal का इस्तेमाल किया जा सकता है। मैं यहाँ पर गैस वेल्डिंग करवा करके भी इसे बंद कर सकता था, लेकिन गैस वेल्डिंग का नुकसान ये रहता कि हो सकता है कंपनी ने इस पाइप के ऊपर कुछ इस तरह की एंटी रस्ट कोटिंग कर रखी हो जिसकी वजह से ये 11-12 साल तक सस्टेन रहा और हो सकता है गैस वेल्डिंग की हीट की वजह से वो कोटिंग इसकी गल जाए। और वैसे भी गैस वेल्डिंग इतनी ज़्यादा फुल प्रूफ नहीं है, फिर भी उसमें कहीं ना कहीं लीकेज रहने के चांसेस हो जाते हैं। M-Seal यहाँ पर बिल्कुल एटमॉस्फेयर के साथ रिएक्ट नहीं करती और आधे घंटे में ही सूख के एक तरह से पत्थर की तरह, सीमेंट की तरह एक्ट करती है। और साइलेंसर को फ्यूचर में जंग से बचाने के लिए, रस्टिंग से बचाने के लिए मैं इसके ऊपर ब्लैक स्प्रे भी कर दूंगा ताकि बाकी का जो हिस्सा अभी गला नहीं है वो भी आगे और ज़्यादा गलने से बच सके। इस तरह से काफ़ी हद तक मैंने इसके अंदर जो होल्स थे उसे M-Seal की सहायता से कवर कर दिया है। इसे फिट करने के बाद आधा घंटा हम ऐसे सूखने के लिए छोड़ देंगे, गाड़ी को स्टार्ट नहीं करेंगे। ऐसा ना हो कि गाड़ी हम स्टार्ट कर दें और एग्जॉस्ट के प्रेशर की वजह से M-Seal प्रॉपरली अपनी जगह ना बना पाए। इसे हम यहाँ पर आप देख सकते हैं कि एक जॉइंट पर जो थोड़ा सा लंबा जंग लगा हुआ था, यहाँ पर भी मैंने M-Seal लगा करके इसे अच्छे से कवर कर दिया है। फिटिंग के बाद आपको इसकी आवाज़ सुनाते हैं कि किस तरह की रहने वाली है। स्प्रे मैंने इसके ऊपर ब्लैक कलर की कर दी है, एक तरह से एंटी रस्ट कोटिंग का ये काम करेगी। अभी आप आवाज़ सुनिएगा कि किस तरह की इसकी क्लीन और अच्छी आवाज़ निकल करके आएगी। यहाँ पर आपको साइड मिरर के ऊपर इंडिकेटर नज़र आया होगा, उसके लिए भी एक डेडिकेटेड वीडियो आएगी। फ़िलहाल आप इसकी साउंड सुनिए कितनी ज़्यादा नॉइसलेस हो चुकी है, कोई भी किसी भी तरह की अनवांटेड नॉइस यहाँ पर नहीं आ रही है। इस तरह के छोटे मोटे काम हम घर पर ही सॉल्व कर सकते हैं बिकॉज मैकेनिक लोग इस तरह के काम में थोड़ा रिप्लेसमेंट को लेकर के ज़्यादा सेंसिटिव होते हैं। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कीजिएगा, दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिएगा और चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा। थैंक्स फॉर वॉचिंग दी वीडियो।